मुफ्त कानूनी मदद, इकबाल ने सर हिलाया। इस लफ्ज़ मुफ्त में बड़ा जादू है भाई। मुफ्त जहर भी मिले तो हम लोग फ़ौरन फांकने के लिए तैयार हो जाते हैं। और जहाँ तक सिद्दीकी साहब के नेक होने का सवाल है, इसके लिए ये सबूत ही काफ़ी है कि वो तेरे जैसे बंदे का केस फी सबिलिल्लाह लड़ने का इरादा रखते हैं। कादरी के साथ इमरान और इकबाल की तफ्तीशी गुफ्तगू जारी रही और मेरी परेशानी लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी। मैं जज्बात का शिकार होकर कादरी के सामने आ गया और इसका सही मतलब था कि मैं सेठ सिराज और दीगर लोगों के सामने भी आ गया हूँ। अब मेरे घर वालों के लिए कोई भी संगीन खतरा खड़ा हो सकता था। इमरान मेरे साथ पहलू के कमरे में आया और सूरत हाल के बारे में मशवरा किया। इमरान बड़ी संजीदगी से सोच रहा था कि कादिर लंबे को बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर इतना गाफिल किया जाए और फिर गाड़ी में डालकर यहाँ से निकाल लिया जाए। इसका कहना था कि बेहोशी का इंजेक्शन और सिरिंज वगैरह इसकी गाड़ी में मौजूद है। मैंने पूछा, क्या तुम्हें पहले से पता था कि किसी को बेहोश करना पड़ेगा? देखो जिगर, हमारी बाजीगरी का सारा काम जजमेंट पर होता है। एक झूले से दूसरे झूले पर छलांग लगाते हुए, मोटरसाइकिल पर करतब दिखाते हुए और आंखों पर पट्टी बांधकर खंजर चलाते हुए, सब कुछ जजमेंट पर डिपेंड करता है। यहाँ भी बस एक जजमेंट ही थी कि शायद ऐसा कुछ करना पड़े, लेकिन ये तो बहुत खतरनाक काम होगा। सीधा साधा अगवा का मामला बन जाएगा। मेरे ख्याल में तो ये अगवा का मामला नहीं होगा, बल्कि हम एक अगवा शुदा शख्स को बाजियाब कराएंगे। मैं समझा नहीं। हमारे साथ रहोगे जिगर तो समझना भी सीख जाओगे। मुझे शक पड़ रहा है कि सेठ सिराज वगैरह इस बदबख्त कादरे के खिलाफ डबल गेम खेल रहे हैं। किसी खास मतलब के लिए इसको सरवत के मामले में जरूरत से ज्यादा डराया जा रहा है। ये भी हो सकता है ये सिद्दीकी नाम का बंदा भी सेठ सिराज का हम निवाला हम प्याला हो। वो कादरे को इस केस से बचाने का लालच देकर इससे कोई फायदा हासिल करना चाहता हो। कहीं कादरे की बहन ही का कोई चक्कर ना हो। मेरा मतलब है सिद्दीकी ने 2-3 बार कादरे की बहन की बात भी की थी। इन बातों का पता तो वक्त के साथ ही चल जाएगा। फिलहाल तो फौरी तौर पर हमें ये फैसला करना है कि हम कादरे को यहाँ छोड़ जाएं या फिर मेहमान बना ले अपने 5 स्टार घर में। मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता और मुझे पता है कि तुम मेरी बात मानोगे भी नहीं। देखा ना, अब बातें आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारी समझ में आना शुरू हो गई हैं। वो बड़ी अदा से मुस्कुराया, फिर उंगली से अपनी कनपटी खुजाकर बोला, अच्छा एक काम करो, 2 मिनट के लिए मुझे और इकबाल को अकेले मशवरा करने दो। इस दौरान में तुम जरा इस मुसीबत के पास रुको। इसने मुझे पिस्तौल दे दिया। मैंने रवानी में पिस्तौल थाम तो लिया, लेकिन फिर मुझे अंदाजा हुआ कि वो बड़ी होशियारी से मुझे अपने नेक कामों में शरीक करता चला जा रहा है। आज से चंद रोज पहले मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं इस तरह एक भरा हुआ पिस्तौल थाम कर बाजी के एक बदमाश दोस्त को गन पॉइंट पर रखूंगा और वो नजरें झुकाए मेरे सामने बैठा रहेगा। न इमरान की हिदायत के मुताबिक पिस्तौल बदस कादरे के पास रहा और दूसरे कमरे में इमरान और इकबाल आपस में खुसर खुसर करते रहे। कुछ ही देर बाद इमरान अपने हाथ में एक सुरिंज लिए नमूदार हुआ। इसके हकम में इकबाल था। सुरिंज देखकर कादरे के जख्मी चेहरे पर बहुत से सवालिया निशान उभर आए। ये टीका लगवा लो, तुम्हारे फायदे के लिए है। दर्द ठीक हो जाएगा और इन्फेक्शन भी नहीं होगा। इमरान ने कादरे से कहा, नहीं मैं ठीक हूँ। ठीक नहीं हो बेटा जी, देखो तुम्हारा रंग बिल्कुल पीला हो रहा है। इससे थोड़ी सी ताकत भी आएगी और तुम्हारा दिमाग भी अच्छे तरीके से काम करने लगेगा। इस एक टीके में बहुत कुछ है, तुम्हारे बहुत से दर्द ठीक हो जाएंगे। समझो टीका नहीं जादू की छड़ी है। चलो शाबाश। पिस्तौल बदस्तूर इकबाल के हाथ में था। कादर लंबा जानता था कि मुज़ाहमत करेगा तो सर पर फिर पिस्तौल की तकलीफ दे ज़रब सहनी पड़ेगी। इकबाल ने इसकी आस्तीन चढ़ाई और इमरान ने इंजेक्शन दे दिए। 2-4 मिनट में ही कादरे की पलकें बोझल होने लगी। वो कुछ देर बड़बड़ाता रहा, फिर सोफे पर एक तरफ को झुकता झुकता दुनिया और माफिया से बेखबर हो गया। सारा प्रोग्राम जैसे इमरान और इकबाल ने पहले ही तय कर लिया था। इमरान ने मुझसे गाड़ी की चाबी ली और घर का गेट खोलकर इसे अंदर ले आए। बेहोश कादरे को उठाकर गाड़ी की पिछली नशिस्त पर इस तरह लिटाया गया कि इसका सर मेरी गोद में आ गया। इसके ऊपर एक छोटा कंबल डाल दिया गया। अब देखने में बई यही लग रहा था कि हम किसी बीमार को अस्पताल लेकर जा रहे हैं। मजीद मिट्टू का घर छोड़ने से पहले इमरान और इकबाल ने वहां अपनी मौजूदगी के सारे आसार मिटा दिए। घर की हल्की फुल्की तलाशी में इंडियन शराब की चंद बोतलें, हीरोइन की पुड़ियां और 2 नार राइफलें भी नजर आईं। बहरहाल इन अशिया को जहां का तहां रहने दिया गया। कुछ ही देर बाद हम मजीद मिट्टू के घर से निकल रहे थे। गली में इक्का दुक्का अफराद ने हमें देखा, लेकिन किसी ने भी खसूसी तवज्जो नहीं दी। करीबन 45 मिनट बाद हम रावी रोड में इमरान के घर दाखिल हो चुके थे। शाम के बाद ही कादरा मुकम्मल तौर पर होश में आ सका था। इसने खुद को एक अजनबी जगह देखकर वावेला किया। पूरी बात जान गया था कि इसे इंजेक्शन के जरिए बेहोश करके समानाबाद वाले मकान से निकाल लिया गया है। जब इसके होश कुछ ठिकाने पर आए तो इमरान ने इसे चाय पिलवाई और इससे सवालात पूछने शुरू कर दिए। इमरान इसे इब्रार सिद्दीकी नामी शख्स के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानना चाह रहा था। कादिर ने बुर्राई हुई मस्कीन आवाज में कहा, मैंने आपको बताया तो है कि सिद्दीकी साहब वकील हैं। इनका काफी नाम है। जब मैं और शकील लाल कोठी में मैडम सफूरा के पास थे, ये वहाँ 2-3 बार आए थे। अंकल सिराज से भी इनकी जान पहचान ली है। उन्होंने दाढ़ी रखी हुई है।
उम्र 35 और 40 साल की होगी। मैडम सफूरा और सेठ सिराज से इस बंदे का क्या ताल्लुक है? इमरान ने पूछा। मुझे ठीक से तो पता नहीं, मगर लगता है कि मैडम सफूरा की तरह सिद्दीकी साहब को भी पुरानी चीज़ों का थोड़ा बहुत शौक है, यही मूर्तियाँ, पुराने बर्तन और जेवर वगैरह। तुम्हारी वालदा से सिद्दीकी की मुलाकात कैसे हुई? इकबाल ने दरियाफ्त किया। मेरी वालदा और बहन 1-2 बार लाल कोठी आई थी मुझसे मिलने के लिए, शायद वहीं पर सिद्दीकी साहब ने इन्हें देखा था। अब तुम कहते हो कि तुम्हारी वालदा से सिद्दीकी की अच्छी जान पहचान हो चुकी है? जी हाँ, मेरे ख्याल में अंकल सिराज ने ही वालदा को बताया था कि सिद्दीकी साहब मुझे इस केस से निकालने में मदद कर सकते हैं। इसके बाद वालिदा और कवल सिद्दीकी साहब से मिलने इनके दफ्तर भी गई थी। वो खुद क्यों गई थी? क्या इस काम के लिए कोई मर्द नहीं था? इकबाल ने पूछा। कादिर ने चौंक कर इकबाल को देखा, फिर धीमी आवाज़ में बोला, और कौन जाता? एक भाई के सिवा मेरा कोई और ऐसा नहीं है जो ये भाग दौड़ कर सके। वो भाई भी मस्कत में बैठा हुआ है। इमरान ने जहरखंद लहजे में कहा। इस वक्त तो यही लग रहा है कि तुम दुनिया के मजलूम तरीन बंदों में से एक हो। तुम्हारी आमदन इतनी ज़्यादा नहीं है कि थाने कचहरी के खर्चे बर्दाश्त कर सको। तुम्हें नाकर्दा गुनाह की सज़ा से बचाने के लिए तुम्हारी बूढ़ी वालदा और जवान बहन को खुद ही भाग दौड़ करनी पड़ रही है। तुम्हारी इतनी हैसियत नहीं है कि तुम भी शकील की तरह जान बचाने के लिए पाकिस्तान से बाहर जा सको, वगैरह वगैरह। लेकिन ये सारी बातें तब तुम्हारे दिमाग में नहीं आई जब तुमने गुंडे का रूप धारा हुआ था, एक शरीफ लड़की का जीना हराम किया हुआ था और वाजी के साथ मिलकर इसे उठाने और बेआबरू करने के मंसूबे बना रहे थे। कितना अच्छा होता कि अगर इस वक्त तुम अपनी वालदा और जवान बहन का ख्याल करते, जो अब तुम्हें बचाने के लिए जगह जगह धक्के खा रही हैं। कादिर की झुकी हुई गर्दन बदस्तूर झुकी रही। आज दोपहर वाली चोटों की वजह से इसका चेहरा जगह जगह से सूज गया था और सोजिश के सबब एक आंख तकरीबन बंद थी। अपने हुलिये के सबब वो मज़हका खेज लग रहा था। इकबाल ने पूछा, तुम्हें पता है ये सिद्दीकी कहाँ रहता है? नहीं, घर का पता नहीं, पर इनका दफ्तर पुरानी अनारकली की तरफ है, सिद्दीकी लॉ एसोसिएट्स के नाम से। तुम्हारा क्या ख्याल है इस वक्त वो अपने दफ्तर में होगा? कादरी ने वॉल क्लॉक पर नजर डाली। 8:30 का वक्त था। वो बोला, हाँ, अगर वो लाहौर से बाहर नहीं गए तो दफ्तर में ही होंगे। यही वक्त था जब कादर के मोबाइल फ़ोन की घंटी बजने लगी। ये मोबाइल फ़ोन अब इमरान की जेब में था। इसने फ़ोन निकालकर स्क्रीन का जायजा लिया। इस पर कबल का नाम चमक रहा था। ये कादरी की बहन की कॉल थी। इमरान ने सिरसराते लहजे में कादर को हुक्म दिया, चल कॉल रिसीव कर और ख़बरदार कोई होशियारी नहीं दिखानी। इसी तरह बात कर जिस तरह मजीद मिट्टू के घर में करता था और स्पीकर ऑन कर ले। कादरी के चेहरे पर परेशानी बढ़ गई। इसने कॉल रिसीव की और स्पीकर ऑन कर दिया। एक जवान निस्वानी आवाज़ कमरे में गूंजी, हेलो हेलो। कादरी ने मरमरी आवाज़ में जवाब दिया। अस्सलाम वालेकुम कादर भाई, कवल ने कहा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? बस ठीक हूँ। क्या बात है, आज आप कुछ सुस्त लग रहे हैं, खैरियत तो है? हाँ हाँ खैरियत है, बस सर में हल्का सा दर्द है। सर दर्द परेशानी की वजह से भी होता है भाई, लेकिन अब अल्लाह ने चाहा तो हमारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। मैं तो समझती हूँ कि ऊपर वाले ने सिद्दीकी साहब को हमारे लिए फरिश्ता बनाकर भेजा है। वो दोपहर को फिर आए थे, खाना हमारे साथ ही खाया था, असर के बाद गए हैं। बड़ी तसल्ली दे रहे थे। कादर खामोश रहा। शायद वो कुछ कहना चाहता था लेकिन हमारी वजह से कह नहीं पा रहा था। चंद सेकंड्स बाद कवल की आवाज़ दोबारा उभरी, भाई आप मेरी तरफ से बिल्कुल फिक्रमंद ना हो, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ मैं सिद्दीकी साहब के साथ, मेरा मतलब है मैं इनके साथ खुश रहूँगी। मैं इनको बड़ी हद तक जान गई हूँ, वो दिल के बहुत अच्छे हैं। अम्मी ने चाचा अमीन के ज़रिए पता करवाया है। सिद्दीकी साहब ने अपने बारे में जो कुछ बताया है वो बिल्कुल दुरुस्त है। 8-10 साल पहले इनकी शादी हुई थी। 2 साल बाद इनकी बीवी का इंतकाल हो गया। इसके बाद से वो अकेले रहते हैं, बच्चा भी कोई नहीं है। खुदा तरस और हमदर्द बंदे हैं। इलाके में इनकी नेक नामी है। कादर अब भी खामोश रहा। इसकी पेशानी पर पसीना चमकने लगा था। गालबन इसका दिल चाह रहा था ये फ़ोन बंद कर दे, मगर हमारी वजह से वो ऐसा कर भी नहीं सकता था। हेलो कादर भाई, आप चुप क्यों हो गए? कुछ कहना चाहते हैं? नहीं। दूसरी तरफ चंद सेकंड खामोशी रही, फिर कमल ने कहा, भाई अम्मी बता रही थी कि आप उम्र की बात कर रहे थे, कह रहे थे कि सिद्दीकी साहब की उम्र थोड़ी ज़्यादा है। भाई ये कोई ऐसा अहम मसला नहीं है, कम से कम मेरे लिए तो नहीं है। मेरी और इनकी उम्र में ज़्यादा से ज़्यादा 10-12 साल का फ़र्क होगा। हमारे ही ख़ानदान में 2-3 शादियां ऐसी हो चुकी हैं जिनमें मियाँ बीवी की उम्र में 8-10 साल का फ़र्क है। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि भाई के सिद्दीकी साहब नेक और हमदर्द हैं। इनकी तबीयत में जो हमदर्दी है वो अम्मी को और मुझे बहुत पसंद आई है। अच्छा, इस बारे में फिर बात करेंगे, कादर बोला। क्या आपके पास कोई और भी है? कमल ने पूछा। नहीं तो बस ज़रा दर्द हो रहा है सर में, अगर ज़्यादा हो रहा है तो फिर डॉक्टर को दिखाएं। कमल के लहजे में एक बहन की बकता थी। दोनों के दरमियान 1-2 जुमलों का मजीद तबादला हुआ। इसी दौरान में कादर के फ़ोन की बैटरी जवाब दे गई और राब्ता ख़त्म हो गया। सूरत हाल एकदम ही वाज़े तर हो गई थी। हमारा ये अंदाज़ा दुरुस्त निकला था
कि ये सिद्दीकी नाम का एडवोकेट कादरे की माँ बहन के साथ जो वालिहाना हमदर्दी दिखा रहा है, इसके पीछे मकसद था और ये मकसद था कादरे की बहन। कादरे के नकूश भी बुरे नहीं थे। अंदाजा होता था कि इसकी बहन खूबसूरत रही होगी। इसकी यही खूबसूरती सिद्दीकी को कादरे और इसके घर वालों के करीब ले आई थी। यकीनन ऐसा ही हुआ था। कादरा सर झुकाए बैठा था। इसके वरमज़दा चेहरे पर शर्मिंदगी साफ पड़ी जा सकती थी। बहन जो कुछ भी कर रही थी वो अपनी जगह था, मगर अंदर की हकीकत कादरा भी अच्छी तरह समझ रहा था। इसकी बहन वही कुछ कर रही थी जो हव्वा की बेटी हमेशा से करती रही है, कुर्बानी देती रही है। कभी अपने बाप और भाई की इज्जत बचाने के लिए, कभी शोहर को आफात से निकालने के लिए और कभी अपने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। इसके जिस्म और इसकी रूह को नाकर्दा गुनाहों के कफारे में हमेशा छेदा गया है। इसे ऐसी जंगों की सजा दी गई है जो इसने छेड़ी ही नहीं थी। इसे इन बदआमालियों की एवज़ कुर्बान गाहों पर लिटाया गया है जो इसने की ही नहीं थी। इसे ऐसी रस्मों की खातिर आग में जिंदा जलाया गया है जिसका मकसद सिर्फ मर्द की अजमत को साबित करना था। और इन सारे मजालिम के हवाले से औरत का कसूर सिर्फ और सिर्फ इतना रहा है कि वो कमज़ोर थी और औरत थी। इमरान ने कादरे की ठोड़ी के नीचे उंगली रखी और इसके झुके हुए चेहरे को ऊपर उठाते हुए बोला, कादर बेटा, शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं है। जिंदगी से बढ़कर कोई चीज़ प्यारी नहीं। तुम्हारी जान छूट रही है, इसके बदले तुम्हारी बहन को एक बड़ी उम्र के आशिक से शादी करनी पड़ेगी। ये नुकसान का सौदा नहीं। कादरे के होंठ लर्ज कर रह गए। बेइज्जती का एहसास इसके चेहरे के बिगड़े हुए नकूश को और भी बिगाड़ने लगा। ऐसी छोटी मोटी बातों को दिल से नहीं लगाया करते कादरे साहब। इकबाल ने भी तंज का जहरीला तीर छोड़ा। इब्रार सिद्दीकी तेज तरार बंदा है, लंबे चक्रों में नहीं पड़ेगा। हो सकता है कि 2-4 महीने पास रख कर छोड़ दे तुम्हारी बहन को। और तुम जैसों की माएँ बहनें तो होती ही इसलिए हैं। तुम्हारे कारनामों के बदले सबसे पहले इनको ही गाली दी जाती है, और कारनामा जितना बड़ा होता है गाली भी इतनी ही बड़ी होती है। तुमने एक शरीफ लड़की को सड़क से उठाया था, अब तुम्हारी बहन को भी कोई उठा रहा है। बस तरीके का फ़र्क है। करीबन 1 घंटे बाद कादरे के मोबाइल की घंटी फिर बजने लगी। मोबाइल इस वक्त चार्जर पर लगा हुआ था। मैंने स्क्रीन देखी, इस पर अंकल का नाम आ रहा था। ध्यान सीधा सिराज की तरफ गया। इमरान ने भी स्क्रीन देखी और फिर कादरे से कहा कि वो पहले की तरह मोबाइल का स्पीकर ऑन करके कॉल रिसीव करे। कादरे ने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ से सेठ सिराज की मनहूस आवाज़ उभरी, हाँ भाई कादर, क्या हाल चाल है? ठीक हूँ जी। मिट्ठू कहाँ है? वो तो आज सवेरे चले गए थे, कहते थे ज़रूरी काम है, कल शाम तक आऊँगा। वो अपने सिद्दीकी साहब ने भी चक्कर लगाया है या नहीं? नहीं आए तो नहीं है, लेकिन फ़ोन किया। बस वो तुम्हारे ही काम में फंसा हुआ है, बड़ी भाग दौड़ कर रहा है। कल अदालत विच भी पेश होया था, ना पेश होंदा तो तुमको जज ने इश्तियारी बना देना था। बहुत चंगा और बीबा बंदा है सिद्दीकी, बगैर लालच के कम करने वाले ऐसे लोग थोड़े ही होंदे ने। सेठ सिराज ने 2-4 मिनट सिद्दीकी की तारीफें करने में सर्फ कर दी। वो कादरे को बावर करा रहा था कि फिल वक्त इसका और इसके घर वालों का निजात दहिंदा ये सिद्दीकी ही है। सेठ की आवाज़ स्पीकर से निकलकर कमरे में गूंज रही थी। इकबाल अपने मोबाइल पर इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहा था। इससे पहले इसने इब्रार सिद्दीकी के साथ होने वाली गुफ्तगू भी अपने मोबाइल में महफूज की थी। सेठ सिराज की बातों से आया था कि अभी तक किसी को कानो कान ये खबर नहीं है कि कादरे को मजीद मिट्ठू के समनाबाद वाले मकान से उठाया जा चुका है। सेठ सिराज से कादरे की बात खत्म हुई तो इमरान गहरी सोच में नजर आ रहा था। इसने कादरे से पूछा, वहाँ मिट्ठू के मकान में तुम्हारे पास कौन कौन आता रहा है? 2-3 बार सिद्दीकी साहब आए हैं, फिर छोटी मैडम का एक मुलाजिम सलीम भी आता रहा है, और ये तुम्हारा अंकल सिराज, ये भी एक बार आया था सलीम के साथ ही। इमरान के चेहरे पर चमक नमूदार हुई। वो इकबाल की तरफ बगौर देखते हुए बोला, इब्रार सिद्दीकी से बात कर लोगे? अगर तुम चाहते हो तो ज़रूर करूँगा, इकबाल बोला। इमरान ने कादरे के हाथ से इसका मोबाइल फ़ोन लिया। हम तीनों कादरे को वहीं छोड़कर कमरे से बाहर निकल गए। दरवाजे को बाहर से कुंडी चढ़ा दी। घर के ड्राइंग रूम में पहुंचकर इकबाल ने अपना मोबाइल मेज़ पर रखा और इसमें रिकॉर्ड होने वाली सेठ सिराज की आवाज़ को बगौर सुनने लगा। इसने 3-4 बार ये रिकॉर्डिंग चलाकर सुनी। इसके बाद वो सेठ की आवाज़ नकल करने में मसरूफ़ हो गया। मुझे बहुत हैरानी हुई। सिर्फ 1-2 बार की कोशिश से वो काफ़ी हद तक सेठ सिराज की आवाज़ से मिलती जुलती आवाज़ निकालने लगा। वो अपने लबो लहजे को भी सेठ के लबो लहजे से मिलाने की कोशिश कर रहा था। इसने किसी अदाकार की तरह सेठ सिराज के बोले हुए फिक्रे चंद बार दोहराए और मुझे हैरान कर दिया। इसे इस काम में 60-70% कामयाबी हुई थी। ऑडियो रिकॉर्डिंग से तो इसको मदद मिल रही थी। वो एक्सीडेंट वाली लड़ाई में सेठ की लाइव आवाज़ भी सुन चुका था। थोड़ी ही देर बाद वो इमरान की हिदायत के मुताबिक इब्रार सिद्दीकी को फ़ोन कर रहा था। इस कॉल के लिए वो कादरे वाला फ़ोन ही इस्तेमाल कर रहा था। इसने इब्रार सिद्दीकी का नंबर डायल किया। दूसरी तरफ से इब्रार की आवाज़ उभरी, हेलो सिद्दीकी साहब, मैं आपका खादम बोल रहा हूँ जी, सिराज अहमद। ओहो सिराज भाई तुम, ये तो कादरे का नंबर है। बस मैं इधर आया हुआ था कादरे के पास, मेरे पास बैलेंस ख़त्म है, इसलिए कादरे के फ़ोन से कर रहा हूँ। और सुनाओ जी, क्या हाल चाल है? इकबाल ने खांसते हुए कहा। क्या बात है सिराज भाई, तुम्हारी आवाज़ कुछ बदली हुई है, जुकाम लग गया है?
जुकाम और खांसी दोनों ही। कल रात बस अचार गोश्त खा लिया था। कल तो तुम रात को भट्टी साहब के बेटे के वलीमे पर थे, वहाँ तो वन डिश थी। इकबाल जरा गड़बड़ाया, फिर संभल कर बोला, नहीं, बाद में घर जाकर थोड़ा सा चख लिया था। और सुनाओ जनाब, कब तक इंतज़ार कराओगे? कोई खुशखबरी वगैरह सुना दो जी हमको भी। इकबाल ने अंधेरे में तीर छोड़ा था। गालिबन इसने कोशिश की थी कि इबरार सिद्दीकी अपनी निजी ज़िंदगी के बारे में कुछ बताए। इबरार सिद्दीकी ने कहा, यार क्या बताऊं तुम्हें, मैं सोच ही रहा था कि तुम्हें फ़ोन करूं। तुम्हारी इस खुशखबरी को तो लाहौर से बाहर ले जाना पड़ा है, जहलम में। वो क्यों? इकबाल ने फिर अंधेरे का तीर चलाया। बस यहाँ कुछ खतरा लग रहा है। रात को कोठी के आसपास कुछ मशकूक बंदे घूमते देखे हैं। फिर इस कस्टम वाले आबद शाह का फ़ोन आ गया। इसे किसी ने मुखबरी की थी कि मेरे पास एक पीस आया है, बड़ी स्पेशल चीज़ है। मैंने सोचा कि अब माल पर गंदी नज़रें पड़ना शुरू हो गई हैं, इसलिए इसे यहाँ से निकाल लेना चाहिए। तो अब कहाँ रखा है? इकबाल ने सेठ सिराज के लहजे में टोली। वहीं जहलम में। इबरार सिद्दीकी ने गोल मोल जवाब दिया। इसके साथ ही बोला, तुम्हारी आवाज़ साफ नहीं आ रही, कुछ गूंज रही है। इकबाल ने फिर एक बार खांसना शुरू किया। बस तबीयत ज़रा ख़राब है। अच्छा ठीक है, कल फिर बात करेंगे। चलो ठीक है, खुदा हाफिज़, रब रखा, इकबाल ने सिराज के अंदाज में कहा और फ़ोन बंद करके गहरी सांस ली। इसकी आंखों में शरारत थी। इमरान ने इसे अंगूठा दिखाकर इशारा किया कि इसने अच्छी एक्टिंग और सदाकारी की है। इकबाल ने सिराज की आवाज़ में बात करते हुए खुशखबरी का जिक्र किया था। इसका मकसद ये था कि इस लफ्ज़ को सुनकर शायद सिद्दीकी अपनी आशिकाना मसरूफियत का कोई जिक्र करे। ये बात तो अब साबित हो चुकी थी कि वो कादरे की बहन कबल में दिलचस्पी ले रहा है। बहरहाल सिद्दीकी ने खुशखबरी के लफ्ज़ से कोई और मतलब ले लिया था और कहा था कि वो खुशखबरी तो इसने लाहौर से जहलम पहुँचा दी है, क्योंकि यहाँ कुछ लोग इसके बारे में बाखबर हो चुके थे। इमरान ने मेरी तरफ मुस्कुरा कर देखा। हाँ जिगर, क्या अंदाज़ा लगाया है तुमने? मैंने अंदाज़ा लगाया है कि तुम दोनों खुद को खामखा की मुसीबत में फंसाते चले जा रहे हो, और मुझे ये कोई छोटी मुसीबत नहीं लगती। मुसीबत कोई भी छोटी या बड़ी नहीं होती यार, बंदे की सोच इसे छोटा बड़ा बनाती है। ज़रा गौर करो, वही बल्लेबाज जो 90 तक आसानी से स्कोर बना लेता है, बाद के 10 स्कोर्स को एक बड़ी मुश्किल समझने लगता है, और सेंचुरी का आखिर स्कोर तो इसके लिए पहाड़ बन जाता है। हालांकि वही पिच होती है, वही बॉलर और वही सब कुछ। साबित ये हुआ कि हमारी सोच ही किसी काम को मुश्किल या आसान बनाती है। मैं मुंह बनाकर दूसरी तरफ देखने लगा। वो इकबाल से मुखातिब होकर बोला, हाँ तुम बताओ, तुमने क्या अंदाज़ा लगाया है? इकबाल ने थोड़ी खुजाते हुए कहा, पीस का लफ्ज़ ये लोग आमतौर पर नादिर चीज़ों के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। शायद सिद्दीकी के पास कोई बहुत खासुल खास शय है जिसे वो बहुत संभाल कर रखना चाहता है। इस शय को हिफाजत की खातिर इसने लाहौर से जहलम मुंतकिल कर दिया है। हाँ, बात तो समझ में आ रही है। सिद्दीकी मैडम सफूरा और सिराज से मिलता है। यकीनन वो भी नवादरात में दिलचस्पी रखता है, लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब तुमने खुशखबरी की बात की तो इसका ध्यान फ़ौरन इस नादिर शय की तरफ क्यों चला गया? हो सकता है कि ये लोग इस शय को किसी भारी कीमत पर फ़रोख्त करना चाह रहे हों। सिद्दीकी ने खुशखबरी वाली बात को इसी बैकग्राउंड में देखी, या फिर इससे मिलती जुलती कोई और बात हो। इकबाल ने कहा, यहाँ मगज़मारी करने के बजाय क्यों ना कादरे से पूछा जाए। इमरान ने ख्याल जाहिर किया और उठ खड़ा हुआ। हम एक बार फिर कादरे के पास पहुँचे और इन नई मालूमात के हवाले से इससे सवाल जवाब किए। वो इस बारे में तो कुछ नहीं बता सका, ताहम इससे इतना ज़रूर मालूम हुआ कि जहलम में फिरदौस प्लाजा नामी बिल्डिंग के अंदर सिद्दीकी का एक शानदार फ्लैट है। सिद्दीकी के बारे में इमरान ने कुरेद कर कादरे से कुछ मज़ीद मालूमात हासिल की। इन मालूमात का खुलासा कादरे के मुताबिक ये था कि इबरार सिद्दीकी साहब एक निहायत दीनदार, परहेजगार और हमदर्द इंसान हैं। लोगों की फलाह व बहबूद के काम करते हैं और उन्होंने बेसहारा लोगों को फी सबीलिल्लाह कानूनी इमदाद फराहम करने के लिए एक बाकायदा फर्म बना रखी है। इस इबरार सिद्दीकी के बारे में अब तक हम इतना सुन चुके थे कि इसे देखने की ख्वाहिश पैदा हो रही थी। अपनी आवाज़ और लबो लहजे के एतबार से वो काफ़ी दबंग किस्म का शख्स महसूस होता था। ऐसा शख्स जो अपनी कुव्वत गुफ्तार से किसी को भी कायल करने की सलाहियत रखता हो। अगले रोज़ सुबह सवेरे मैंने देखा कि इमरान और इकबाल कहीं जाने के लिए तैयार थे। वो नाश्ता कर चुके थे और मेरा नाश्ता हस्बे मामूल ढका हुआ रखा था। थर्मोस में चाय मौजूद थी। कहाँ का इरादा है, मैंने पूछा। जहलम, इमरान ने तुरंत जवाब दिया, आज और कल काम से यानी सर्कस से छुट्टी है, सोचा कि ज़रा आउटिंग हो जाए, तुम नाश्ता कर लो, मैं बाद में कर लूँगा। बाद में क्या मतलब, गाड़ी में करोगे? मैं कहीं नहीं जा रहा, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। तो फिर हम भी कहीं नहीं जा रहे। इमरान ने धूप का चश्मा और पी कैप उतार कर एक तरफ रख दी। क्या कोई ज़बरदस्ती है? बस यही ज़बरदस्ती है कि हम भी नहीं जाएंगे। हमारे ना जाने से सेठ सिराज का जितना फ़ायदा होगा इसके तुम ही जिम्मेदार होगे। मुझे सेठ के फ़ायदे नुकसान से कुछ लेना देना नहीं है। भाड़ में जाए वो और इसके चेले चांटे। मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूँ कि मैं सिर्फ सरवत को ढूंढना चाहता हूँ। मेरा ख्याल है कि
कि शायद तुम इस सिलसिले में मेरी कुछ मदद कर सकोगे, लेकिन अब पता चल रहा है कि तुम्हारी बस अपनी दिलचस्पियां हैं। मैं किसी ऐसे खेल का हिस्सा बनना नहीं चाहता। मैंने कड़वे कुसेले लहजे में कहा। यार, एक तो तुम बदगुमान बहुत हो। अगर तुम्हारे साथ मेरी थोड़ी सी बेतकल्लुफी और होती ना, तो मैं तुम्हारी इस खूबसूरत नाक पर घोंसा मार देना था। तुम क्या समझते हो कि मैं बिल्कुल बेखबर बैठा हूँ? मुझे तुम्हारे अंदर की हालत का कुछ पता नहीं। देखने में तो ऐसे ही लगता है मेरा मूड बदस्तूर ऑफ हो गया। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।